السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد وقال تعالى في مقام آخر إنك ميت وإنهم ميتون صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزیزان محترم اس سے قبل آپ حضرات کے سامنے عقائد کے حوالے سے تخلید پر جو ہے تفصیلی گفتگو کی گئی کہ تخلید کس کو کہتے ہیں، پھر تخلید کے تعلق سے کچھ وضاحتیں بھی آپ کے سامنے پیش کی گئیں، پھر قرآن سے، حدیث سے، صحابہ کے اقوال اور افعال سے تصدیق جو ہے نا تخلید کا ثبوت پیش کیا گیا، پھر اس پر کچھ اعتراضات جو تخلید پر ہوتے تھے وہ اعتراضات کے جوابات بھی قرآن اور حدیث کی روشنی میں دیے گئے۔ خلاصہ گفتگو یہی ہے کہ تخلید کہتے ہیں کسی امام، کسی ایک امام کے قول کو بغیر دلیل کا مطالبہ کیے کہ تسلیم کرنا، ماننا، یہ تخلید کہلاتا ہے، اور وہ آدمی جو قرآن و حدیث سے مسائل نکالنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، خواہ وہ عام آدمی ہو یا عالم دین ہو، اس پر کسی نہ کسی ایک امام کی تخلید کرنا واجب ہے، اور تخلید کو ترک کر دینا یا یہ کہنا کہ قرآن و حدیث کافی ہے، امام کی ضرورت نہیں ہے، یہ گمراہی ہے۔ یہ خلاصہ ہے گفتگو کا۔ اب رہا جو ہے، اب عقائد میں ایک دوسرے عنوان کا آغاز کیا جاتا ہے اور وہ ہے حیات انبیاء، وہ ہے حیات انبیاء، یعنی حیات کہتے ہیں زندگی کو، حیات انبیاء یعنی انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کی زندگی۔ انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کی جو ہے نا اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد زندگی کے تعلق سے ہمیں کیسے عقیدہ رکھنا چاہیے اور کیسے ایمان رکھنا چاہیے، اس کے حوالے سے چند باتیں آپ حضرات کے سامنے بیان کی جائیں گی۔ عزیزان محترم، زندگی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک دنیاوی زندگی اور ایک اخروی زندگی، یعنی مرنے کے بعد کی زندگی۔ دنیاوی زندگی میں ہر انسان روح اور جسم کے ساتھ کیا ہے، زندہ رہتا ہے، اس کی جسم بھی ہوتا ہے، روح بھی ہوتی ہے۔ اب رہا اس دنیا سے جو ہے نا چلے جانے کے بعد، موت کے بعد کی زندگی ہر ایک کی مختلف ہوتی ہے۔ جو ہے نا قرآن کریم اور احادیث متواترہ سے، مضبوط ترین دلائل سے یہ بات ثابت ہے کہ جو ہے نا انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم اور شہداء کی زندگی جو اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد بھی روح اور جسم کے ساتھ ہوتی ہے، اور اس دنیا میں جیسے وہ تھے اس دنیا میں بھی ویسے ہی ہوتے ہیں، یہ قرآن و حدیث سے، احادیث متواترہ سے یہ بات ثابت ہے۔ البتہ دیگر اولیاء اللہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، وہ روح تو ہر ایک کی رہتی ہے، اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد روح تو ہر ایک کی زندہ رہتی ہے، کافر کی ہو، مومن کی ہو، ولی کی ہو، شہید کی ہو، نبی کی ہو، ہر ایک کی روح تو کیا ہوگی، زندہ رہے گی۔ لیکن جو ہے نا جسم کس کا زندہ رہے گا، اس بارے میں احادیث اور قرآن کی آیات سے جو بات مستند طور پر ثابت ہے وہ یہ ہے کہ شہداء کا جسم بھی جو کا تو باقی رہے گا روح کے ساتھ، اور انبیاء کا جسم بھی جو کا تو کیا ہے معلوم ہے، روح کے ساتھ کیا ہوگا، باقی جو ہے نا رہے گا۔ البتہ اولیاء اور جو ہے نا اللہ کے نیک بندے جو ہیں، اگر ان کا اللہ اگر چاہے تو ان کا جسم بھی کیا ہوگا، باقی رہے گا، جیسے کہ کئی واقعات سے مشاہدہ بھی ہمیں ہوتا ہے، کئی واقعات سے مشاہدہ بھی ہوتا ہے۔ اب کافر اور گناہگار مسلمانوں کا جسم باقی رہے یہ ضروری نہیں ہے، تو بہرحال مگر روح تو ہر ایک کی زندگی زندہ جو ہے نا رہتی ہے۔ جیسے آپ قرآن بخاری شریف کی روایت ہے کہ جب جنگ بدر ہوئی اور بدر کی میں کفار کی لاشوں کو
बदर के कुएं में डाल दिया गया तो सरकार ने फरमाया फहल वजद तुम मा वाद रब को महक्का, क्या तुमने जो कुछ जाना तुम्हारे रब ने जो तुमसे जो वादा किया था कुफ्र पर अजाब का, क्या वो तुमने उस वादे को पा लिया? तो सहाबा ने लाशों से खिताब करके सरकार फरमाए काफिरों की लाशों से, तो सर जो है ना सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह ये तो मर चुके हैं क्या ये सुनेंगे? तो सरकार ने फरमाया ये तुमसे ज़्यादा सुनते हैं। तो लिहाजा बताना ये मकसूद है कि मरने के बाद काफिरों की रूह का बाकी रहना और उनका सुनना, रूह रहेगी तो सुनेगा, नहीं रहेगी तो कहाँ सुनेगा। तो लिहाजा तो मरने के बाद रूह काफिरों की भी बाकी रहेगी, मोमिनीन की भी बाकी रहेगी, अंबिया और सालिहीन और शुहदा की भी बाकी रहेगी, लेकिन जिस्म के हवाले से जो है मुस्तनद दलाइल से जो बात साबित है कि वो अंबिया और शुहदा की रूहें बाकी रहेंगी, उनके जिस्म में किसी किस्म की जो है ना कोई तब्दीली जो है ना नहीं आएगी, बल्कि शुहदा के ताल्लुक से यह है कि उन्हें रिस्क भी दिया जाएगा और अंबिया के ताल्लुक से है कि वो अपनी खबरों में नमाज भी पढ़ रहे होंगे वो खबरों में नमाज भी जो है ना पढ़ रहे होंगे। तो अंबिया का जिस्म भी बाकी रहेगा और जो है ना शुहदा का जिस्म भी बाकी रहेगा। अब रहा औलिया और अल्लाह के नेक बंदों के जिस्म, अल्लाह जिसका जिस्म अगर बाकी रखना चाहे तो बाकी रहेगा, लेकिन अगर शरई तौर पर किसी की विलायत साबित हो जाए, कोई वली साबित हो जाए, अगर वो वली है मुस्तनद तौर पर साबित हो जाए, हमारा बनाया हुआ वली नहीं, शरीयत ने जिसको वली करार दिया है, जिस आदमी की ज़िंदगी अकीदे सहीहा और अमले सालेह और शरीयत के मुताबिक गुजरी हो, नेक अल्लाह का नेक बंदा था ज़िंदगी भर, हमने उसको नेक ने बनाया, शरीयत ने उसको नेक करार दिया है, अगर किसी हमने तो हर एक को गांजे मास्टर को वली बना दिया, दीवाने को मजदूर बना दिया, तो बहरहाल हमारा बनाया हुआ वली हमारा बनाया हुआ वली नहीं, बल्कि शरीयी मेयार पर अगर कोई ज़िंदगी गुजारे और उसे विलायत का दर्जा नसीब हो और मरने के बाद अगर खुदा ना खास्ता उसका जिस्म फना हो जाए तो ये उसकी विलायत के लिए ऐब की बात नहीं है ज़रा ये भी जहन में रखें, ये उसकी विलायत के लिए ऐब की बात जो है ना नहीं है। अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा था ज़िंदगी भर अल्लाह की इताअत फरमाया ने कभी उसकी जिस्म फना हो गया तो फिर ये जो है ना उसके लिए कोई ऐब की बात नहीं है। तो बहरहाल खुलासा गुफ्तगू हमें रखना ये है कि अंबिया और शुहदा अपने जिस्म और रूह के साथ क्या मालूम कब्रों में ज़िंदा हैं और अल्लाह वालों में से अल्लाह जिसे जिस्म के साथ बाकी रखना चाहे बाकी रख सकता है, ये उसकी कुदरत है। लेकिन जो है ना अंबिया की जो ज़िंदगी है कब्रों में वो शुहदा से अफजल और मुकम्मल है, क्योंकि शुहदा ग़ुलाम हैं और अंबिया जो है ना आखा हैं। जब तक नबी की नबूवत पर ईमान न लाए अगर वो जान भी लुटा देता है तो वो शहीद का दर्जा उसे नहीं मिलता, तो उसे शहीद का जो दर्जा मिला है नबी पर ईमान लाने की वजह से और नबी के बताए हुए रास्ते में जिहाद करके जान लुटाने की वजह से उसे वो मर्तबा मिला है। तो लिहाजा शहीद को भी ज़िंदगी मिलेगी जिस्म और रूह के साथ, लेकिन नबी की ज़िंदगी जो रूह और जिस्म के साथ होगी वह शहीद से आला और अफजल होगी और आला अफजल होगी, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तमाम अंबिया की ज़िंदगी से अफजल होगी, तमाम अंबिया की ज़िंदगी से जो है ना अफजल होगी। वो कैसे होगी मैं बताऊंगा अभी आपको। चुनाचे हदीस की एक किताब है जिसका नाम मुसनद अबी आला है, मुसनद अबी आला, उसमें अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जो है ना रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल अंबिया अहया फी कुबूरिहिम युसल्लूना, कि अंबिया अपनी कब्रों में ज़िंदा होते हैं और नमाज़ पढ़ते हुए होते हैं, अंबिया अपनी कब्रों में जो है ना ज़िंदा होते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं। यहाँ नमाज़ का जिक्र जो है ना इसलिए किया गया कि नमाज अफजल इबादत है, वरना मतलब ये नहीं है कि सिर्फ नमाज ही पढ़ते हैं, बल्कि अल्लाह अगर किसी को कुदरत दे तो वो हज भी अदा करते हैं, अल्लाह अगर किसी को कुदरत दे तो क्या करते हैं वो हज भी। ये मैं अपनी बात नहीं बता रहा हूँ, उलमाए अहले सुन्नत मुहद्दिसीन अहले सुन्नत और मुफस्सिरीन अहले सुन्नत फुकहाए उम्मत का जो मैं जो है ना वो अकीदा मैं आपको बता रहा हूँ। तो अजीज़ान ये मैं अपनी बात नहीं बता रहा हूँ, पूरा खुलासा मैं आपके सामने रख रहा हूँ, क्यों इल्मी बहस मैं आपके सामने इसलिए नहीं कर रहा कि ये एक अवामी जो है ना बात मैं कर रहा हूँ, इसलिए वरना इल्मी बातें तो बहुत ज़्यादा हैं, दलाइल फिर अरबी इबारात फिर उसकी तहकीकात वो अलग चीज़ है, लेकिन मैं खुलासा तमाम मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन मुतकल्लिमीन का ये बता रहा हूँ, उलमाए अहले सुन्नत हमारे असलाफ अहले सुन्नत का अकीदा जो है ना यही है कि अंबिया अलैहिस्सलात व तस्लीम की ज़िंदगी जो है ना नमाज जो पढ़ते हैं वो नमाज जो है ना सिर्फ नमाज एक अफजल इबादत है इसलिए उसका जिक्र किया गया है, वरना अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है ना चाहे तो वो जो है ना हज के लिए भी वो तशरीफ ले जा सकते हैं, ले जा सकते हैं, क्योंकि उलमा इकराम का हमारे असलाफ का उलमा अहले सुन्नत का उलमा अहले सुन्नत तो आज की बात नहीं बन रहा हूँ बुजुर्गों का मुहद्दिसीन और मुतकल्लिमीन का जो है ना ये अकीदा रहा है कि अंबिया की जो है ना अंबिया का कालब अंबिया का कल्ब जो है ना अरशी है और उसका उनका कालब जो है ना ये फर्शी है,
यानि मतलब यह है कि अंबिया का कल्ब जो है ना, अंबिया का कल्ब जो है वो अरशी है, मतलब वो अरशे इलाही तक उसकी रसाई है, उनके दिल की, अंबिया के दिल की इलाही, अंबिया के दिल का ताल्लुक अल्लाह के आलम उलवी ऊपर के आलम से है, अल्लाह ताला की ऊपरी आलम से है ताल्लुक, और जो है ना उनके जिस्म का ताल्लुक जो है ना जिस दुनिया अरशी है यानी फर्शी है यानी ज़मीन से है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंबिया की रूह को उनकी ज़िंदगी के बाद किसी और मुकाम पर नहीं रखा, उनके ही जिस्मों में रखा, उन्हीं के जिस्मों में जो है ना रखा। तो दीगर अंबिया अलैहिस्सलात व तस्लीम के ताल्लुक से ये आम बात है जिसमें सरकार भी शामिल है कि अंबिया जिंदा होते हैं और वो अपनी खबरों में क्या करते हैं, इबादत जो है ना करते हैं, वो अपनी खबरों में इबादत करते हैं। तो लिहाजा ये दीगर आम अंबिया है, इसमें सरकार भी क्या है मालूम है दाखिल है। सबकी खसूसियत यह है कि वो इबादत भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, वो अपनी खबरों में क्या है जिस्म और रूह के साथ अपनी मज़ारात में क्या है जिंदा है। अब रहा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत क्या है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत यह है वो जो हदीस शरीफ में आती है कि सरकार दो आलम, अबू दाऊद की हदीस है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जुमा के दिन कसरत से मुझ पर दुरूद भेजा करो, मुझ पर दुरूद भेजा करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद मेरे पास पेश किया जाता है, तुम्हारा दुरूद मेरे पास क्या किया जाता है, पेश किया जाता है। तो सहाबा ने अर्ज़ किया कि कैफ़त उरदु सलातुना अलैका या रसूल अल्लाह वक़द अरमता, कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दुरूद व सलाम आपके पास कैसे पेश किए जाएंगे जबकि आपका जिस्म मुबारक बाकी नहीं रहेगा। सहाबा ने यह ख्याल, आम ख्याल था, आम लोगों का जैसा ख्याल था उस ख्याल से दरियाफ़्त किया आम लोगों के हिसाब से। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्दी अन ताकुल अजसाद अल अंबियाई अंबिया फ़ा नबीयुल्लाह हय्युन, कि अल्लाह ने जो है ना हराम करार दिया है ज़मीन पर कि वो अंबिया के जिस्मों को खाए, अंबिया के जिस्मों को खाना ये ज़मीन पर हराम है, तो अल्लाह के नबी जो हैं वो ज़िंदा होते हैं। तो ये एक दुरूद पेश किया जाना, ये भी एक बात जहन में रखिए। फिर दूसरी बात जो है ना इब्ने माजा की जो है ना रिवायत ये है कि फ़ा नबीयुल्लाह हय्युन युरज़क़ु, सिहासित्ता की दो किताबें हैं अबू दाऊद भी और इब्ने माजा भी, कि जो है ना फ़ा नबीयुल्लाह हय्युन युरज़क़ु, अल्लाह के नबी ज़िंदा होते हैं और उन्हें रिस्क भी क्या किया जाता है दिया जो है ना जाता है, रिस्क भी क्या किया जाता है दिया जाता है। ये इब्ने माजा की भी रिवायत है, अल्लामा इब्ने कसीर ने सीरत नबवी में भी क्या है इसको रिवायत किया है, और बहुत सी हदीसी किताबों में ये रिवायत मौजूद है। तो बहरहाल तो ये क्या है मालूम है, यहाँ तक जो बातें आपको मालूम हुई। और एक रिवायत में जो है ना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हयाती खैरुल लकुम व ममाती खैरुल लकुम, मेरी ज़िंदगी भी तुम्हारे लिए बेहतर है, मेरा इस दुनिया से चला जाना भी तुम्हारे लिए क्या है मालूम है बेहतर है। क्यों, इसलिए मेरी ज़िंदगी इसलिए बेहतर है कि तुम मुझसे कुरान की अहादीस सुनते हो, दीन की बातें सुनते हो, मुझसे क्या करते हो फैज़ हासिल करते हो, लिहाजा मेरी ज़िंदगी इस तरह तुम्हारे लिए बेहतर है। मेरी वफ़ात तुम्हारे लिए इसलिए बेहतर है कि मेरी वफ़ात के बाद तुम्हारे आमाल मेरी बारगाह में पेश किए जाते हैं, और अगर मैं उनमें भलाई को देखता हूं, अच्छे आमाल को देखता हूं, तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि उसने मेरी उम्मत को नेकी की तौफीक दी, और अगर बुरे आमाल को देखता हूं तुम्हारे, तो मैं अल्लाह की बारगाह में तुम्हारे लिए मग़फ़िरत तलब करता हूं। तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि नबी पाक का मामला है। तो लिहाजा दीगर अंबिया तो खबरों में जिंदा होते हैं, उन्हें रिस्क दिया जाता है, उन्हें इबादत जो है ना वो इबादत करते हैं, ये तमाम ये मामलात में सरकार भी दीगर अंबिया के साथ शामिल हैं। लेकिन सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह खुसूसियत हासिल है कि दुरूद का आपकी बारगाह में पेश होना या उम्मत के आमाल का आपकी बारगाह में पेश होना, भरे आमाल पर अच्छे आमाल को देखकर अल्लाह का शुक्र अदा करना, बुरे आमाल पर अल्लाह के मग़फ़िरत तलब करना, यह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका की खुसूसियत है। ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका की जो है ना ये खुसूसियत है। तो आपके आप जो है ना आप जिंदा होने जिस्म और रूह के साथ जिंदा होने के साथ साथ इबादत करने के साथ साथ रिस्क के दिए जाने के साथ साथ दीगर अंबिया के मुकाबले में आपको ये खुसूसियत है कि उम्मत के आमाल आपके सामने क्या किए जाते हैं पेश किए जाते हैं। तो नतीजा ये है कि जो है ना अंबिया अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद भी अपनी कब्रों में जिस्म और रूह के साथ जिंदा हैं, वो इबादत भी करते हैं, और जहां अल्लाह के हुक्म से उसकी इजाज़त से जहां चाहे जा भी सकते हैं, और जो है ना उन्हें रिस्क भी क्या किया दिया जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत और ज़ायद ये है कि उम्मत के आमाल आपके सामने पेश किए जो है ना जाते हैं, दुरूद शरीफ आपके पास क्या किया है पेश किया जाता है, बल्कि अल्लाह ने दुरूद शरीफ के पेश करने के लिए मुस्तकिल फरिश्तों को भी क्या किया है मुकर्रर किया है कि वो दुनिया में जहां भी दुरूद पढ़ा जाता है उसको लाकर सरकार की बारगाह में पढ़ने वाले के नाम और उसके बाप के नाम के साथ पेश कर देते हैं। तो ये है ये एक अकीदा है
तो अब आइए सहाबा इकराम का भी अकीदा हम समाप्त करते चलें कि सहाबा इकराम का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जो है ना ज़िंदगी के ताल्लुक से क्या अकीदा है। चुनाचे अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, मस्जिद नबवी है, मस्जिद नबवी में सरकार का रोज़ा बिल्कुल वहीं करीब है। अगर आज तो मस्जिद नबवी बड़ी हो गई लेकिन उस ज़माने में इतनी बड़ी नहीं थी, बिल्कुल मस्जिद नबवी बिल्कुल जो है ना बिल्कुल मुत्तसिल आज भी मिली हुई है रोज़ा मुबारक से, लेकिन थोड़ा फासला थोड़ा जो है ना उसका रकबा बढ़ गया, लेकिन उस ज़माने में उतना बड़ा रकबा नहीं था। तो लिहाजा सैयदना अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा जो है ना अगर कोई मस्जिद में सरकार की मस्जिद नबवी में ज़ोर से आवाज़ करता तो उसको पसंद नहीं फरमाते थे, बल्कि अगर कोई कहता तो वो उस आवाज जोर से आवाज से गुफ्तगू करता तो आप उससे कहते कि जो ना कद आदैता रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी कब्रिही, कि आए वो शख्स तूने मस्जिद नबवी में जोर से आवाज करके अल्लाह के रसूल को उनकी कब्र मुबारक में तकलीफ पहुंचाई है। तो लिहाजा हजरत अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला का भी अकीदा यही था कि वो जो है ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहयात है। ऐसी बीसियों मिसालें हैं, ऐसी बीसियों मिसालें हैं, एक आदमी पेश कर रहा हूँ। और सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की शहादत का जब वक्त आया, जो है ना बागियों ने जब आपके घर का मुहासरा कर लिया, घेर लिया, अब आपके खून के प्यासे थे, वैसे नाजुक वक्त में हजरत सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला ने उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला से कहा कि या जो है ना ए खलीफतुल मुस्लिमीन, आपकी जान को यहाँ खतरा है और आप चलिए मुल्क शाम को चलिए, क्योंकि वहाँ के गवर्नर अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला थे, तो मुल्क शाम को चलिए वहाँ आपकी जान महफूज हो जाएगी। तो उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा कि मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि मुल्क शाम की जिंदगी से रोज़े रसूल के पड़ोस में मौत को तरजीह देता हूँ, मुझे मिल के शाम की ज़िंदगी पसंद नहीं है, अगर मेरी मौत आती है और सरकार के कुर्ब में आपके पड़ोस में मुझे मौत आती है तो वो मौत मुझे अज़ीज़ है मुल्क शाम की ज़िंदगी से। तो लिहाजा आपका भी ये ख्याल था कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयात मुबारक के साथ अपनी जो है ना कब्र मुबारक में आराम फरमा रहे। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो है ना अगर घर का कोई कुंडी वगैरह कीला वगैरह ख़राब हो जाता, उसको ठोक कर सीधा करने की ज़रूरत पेश आती, तो आप सरकार के रोज़े से दूर जाकर उसको ठोक कर सीधा करके आकर लगाते थे, क्योंकि आप ये पसंद नहीं करते थे कि सरकार को आवाज सरकार की बारगाह में क्या है आवाज उसकी आवाज भी आए, उसकी आवाज़ भी आए। इसी तरीके को तुर्की हुकूमत ने जब जो है ना मस्जिद नबवी की तामीर की तो उन्होंने भी यही तर्ज अपनाया कि जो है ना पत्थरों को फोड़ने के लिए या जो भी हो उसको तराशने के लिए जो उसको जो है ना बाहर से तराश कर क्या किया जाता था लाकर यहां पर फिट किया जाता था। और सैयदना जो है आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह, क्योंकि मस्जिद नबवी सरकार के मस्जिद नबवी के बाजू में ही अम्महातुल जो है ना उम्महातुल मोमिनीन के हुजरे थे, अगर किसी हुजरे में कीला ज़ोर से ठोकने की आवाज़ आती तो बीबी आयशा कहला भेजती कि कीले की आवाज़ मत बुलंद करो, कीला ज़ोर से मत ठोको, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उससे तकलीफ होगी। और जब सहाबा का खुलफा का दौर गुजर गया, यजीद का दौर आया, तो यजीद ने जो है मदीने पर हमला किया जिसको वाकिया हर्रा कहते हैं, कई जो है ना मदीने कई सहाबा को उसने नऊज़ बिल्लाह शहीद कर दिया, ताबईन को शहीद कर दिया। 3 दिन तक मस्जिद नबवी में अजान और जमात के साथ नमाज नहीं हुई, और उसने मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे थे जिनकी पेशाब और लीद मिंबर रसूल पर उड़ रही थी। तो वैसे वक्त में सईद इब्ने मुसय्यब रज़ी अल्लाह तआला जरूरुल ख़द्र ताबई है, वह मस्जिद नबवी में एक दीवाने की वहां पर मौजूद थे, तो वो फरमाते हैं कि 5 वक्त जब भी अजान का वक्त होता तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर मुबारक से आवाज आती थी, उसी आवाज की बुनियाद पर मैं नमाज पढ़ा करता था। तो ये थी हयात मुबारक के कुछ दलायल, ऐसे 20 जो है ना दलायल मौजूद हैं। तो खुलासा गुफ्तगू ये है कि अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा ये है कि जो है ना अंबिया अलैहिस्सलात व तस्लीम अपनी कब्रों में जिंदा हैं उसी ज़िंदगी के साथ जैसे दुनिया की ज़िंदगी में थे, और वो उन्हें रिस्क भी दिया जाता है, वो इबादतें भी करते हैं और जो है ना वो इबादतें भी करते हैं और जो है ना वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अंबिया के जो है ना उम्मत के आमाल भी क्या किए जाते हैं पेश किए जाते हैं। ये हयात अंबिया के हवाले से जो है ना। अब रहा जहां तक रूह का मामला है, वफात के बाद रूह तो सबकी जिंदा रहेगी, लेकिन जिस्म के बारे में जिस्म बाकी रहेगा या नहीं रहेगा, अंबिया और शुहदा के ताल्लुक से तो मुस्तनद तौर पर साबित है, औलिया के ताल्लुक से अल्लाह जिस वली की चाहे वो जिस्म बाकी रख सकता है। अब रहा कुफार और मुशरिकीन और गुनाहगार मुसलमान, इनके जिस्म बाकी रहना जरूरी जो है ना नहीं है। तो ये चंद बातें जो है आप हजरात के सामने हयात के ताल्लुक से अंबिया की हयात, शुहदा की हयात, कुफार की हयात, आम मोमिनीन की हयात के हवाले से बातें आपके सामने रखी गई। ये अकीदा अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है। अब रहा सीरत में जो है ना आप हजरात के सामने
सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका का इख्तिताम हो गया। तो साबिक में आपने सरकार की मुसलसल तौर पर एक तरतीब के साथ सरकार की सीरत बयान की जा रही थी, फिर आपकी वफ़ात, नमाज जनाजा, तजहीज़ व तकफीन, फिर आपकी विरासत के हवाले से भी क्या विरासत आपने छोड़ी, फिर अम्बिया अलैहिस्सलात व तस्लीम का जो माल ज़िंदगी के बाद जो है ना, और एक बात जो है मैं आपके सामने ये सीरत का शुरू करने से पहले एक एतराज़ का जवाब देता चलो, हयात अम्बिया अलैहिस्सलात व तस्लीम के हवाले से। अम्बिया अलैहिस्सलात व तस्लीम की ज़िंदगी के हवाले से बाज़ लोग मुनकिर हैं कि अम्बिया अलैहिस्सलात व तस्लीम वफ़ात के बाद अपनी कब्र में जो है ना, अपनी मज़ार में जिस्म के साथ ज़िंदा होने के बारे में वो कायल नहीं है। वो कहते हैं कि उनका जिस्म बाकी जो है ना नहीं है, जो है ना वो अब बाकी नहीं है, बाज़ लोगों का ये ख्याल है। तो जो है ना मुनकिर हैं हयात अम्बिया के, वफ़ात के बाद अम्बिया की ज़िंदगी के क्या है वो मुनकिर हैं। वो लोग क़ुरान करीम की इस आयत से दलील पेश करते हैं कि इन्नका मय्यितू व इन्नहुम मय्यितून, यकीनन आप भी मरने वाले हैं, वो भी मरने वाले हैं। मैं मरने का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि उनके अल्फाज को उन्हीं के अल्फाज के साथ मैं बयान कर रहा हूँ, और ताकि आपको समझने में और जवाब को समझने में भी आसानी हो, सवाल के समझने में भी आसानी हो। तो जो लोग अम्बिया के हयात मरने इंतकाल के बाद इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद अम्बिया की ज़िंदगी और हयात के कायल नहीं हैं, वो कहते हैं क्या कहते हैं कुरान की आयत कि इन्नका मय्यितू व इन्नहुम मय्यितून, यकीनन आप भी मरने वाले हैं, वो भी आम लोग भी क्या करने वाले हैं, मरने वाले हैं। ये एक रिवायत है, और एक रिवायत में कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। तो लिहाजा कुरान की आयत ये बताती है कि नबी जो है ना मर गए, अब जो है ना तुम कहते हो कि ज़िंदा है। तो अजीज़ान मोहतरम, इसका जवाब एक आसान यही है कि यकीनन ये कुरान की आयतों पर हमारा भी ईमान है, हम भी कहते हैं कि मरने का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, बात समझने के लिए जहन में रखिए, वरना मेरी तबीयत और मेरा कल्ब गवारा नहीं कर रहा है उस अल्फाज को बयान करो, ताकि बात आप लोगों के जहन में अच्छी तरह बैठ जाए इसलिए। मगर आपके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं है। अम्बिया की वफ़ात, पर्दा फरमाना, विसाल, इस तरह के अल्फाज हमें अदब के साथ इस्तेमाल करने चाहिए। तो लिहाजा ये दलायल देकर, कुरान की आयतों को देकर कहते हैं कि देखो कुरान कहता है कि आप भी मर गए, आप भी मरने वाले हैं, और हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। तो फिर मरने वाले हैं बल्कि कुरान कह रहा है, और तुम कहते हो कि अंबिया का है मालूम है जिंदा है। तो हम कहते हैं उसका जवाब यही है कि यकीनन अंबिया अलैहिस्सलात व तस्लीम को भी इस आयत से यह मालूम हो रहा है, इन आयतों से, कि अंबिया को भी मौत आई और सरकार को भी मौत आई और हर नफ्स को क्या है मालूम मौत आई। लेकिन इस आयत से यह कहां साबित हो रहा है कि अंबिया का मरना तो साबित हो रहा है, लेकिन मरकर मुर्दा हालत में रहना यह कहां साबित हो रहा है? मरना तो कैसे साबित हो रहा है? मरना तो साबित हो रहा है, लेकिन मरकर मुर्दा रहना यह कहां साबित हो रहा है? हम तो कहते हैं कि आयत अपनी जगह सही है कि अंबिया अलैहिस्सलात व तस्लीम पर भी मौत आई कुछ वक्त के लिए, क्योंकि दुनिया का अल्लाह का कानून है कि इस दुनिया से उस दुनिया में मुंतकिल होना है तो जरिया मौत है। तो अंबिया को भी मौत आई, लेकिन जो है ना मौत आने के बाद फिर उसके बाद उन्हें हमेशा की जिंदगी क्या कर दी गई, नसीब कर दी गई, हमेशा की जिंदगी दे दी गई। तो कुरान में जो मौत का जिक्र है हम उसका इनकार नहीं करते, यकीनन मौत आई अंबिया को, सिवाय ईसा अलैहिस्सलाम के हर नबी को क्या है मौत आई, लेकिन मौत आने के बाद फिर वो जो ना हमेशा की जिंदगी उन्हें क्या कर दी गई, अता जो ना कर दी गई। किसी शायर ने इस अकीदे को बड़ी बेहतरीन अंदाज में बयान किया है कि एक लम्हे के लिए आई थी उन्हें भी मौत, एक लम्हे के लिए आई थी उन्हें भी मौत, फिर हमेशा के लिए उनकी मौत मर गई, फिर हमेशा के लिए उनकी मौत मर गई। ये शेर याद रखिए, बस काफ़ी है जवाब के तौर पर। तो बहरहाल अजीज़ान मोहतरम, ये एक एतराज़ था, ये जवाब उसका मैंने क्या कर दिया है, दे दिया है, और कैसा अकीदा रखना चाहिए मैंने वो भी बतला दिया है। अब रहा सीरत के हवाले से, गुज़िश्ता जुमा में आप हजरात के सामने बात बताई गई थी कि अम्बिया अलैहिस्सलात व तस्लीम जो इस दुनिया से जब पर्दा फरमाते हैं, इस दुनिया से जब तशरीफ़ ले जाते हैं, तो उनका जो माल दौलत जो भी बचता है, वो जायदाद जो भी है, वो विरासत जिसको कहते हैं, वो तकसीम नहीं होती, बल्कि वह मुसलमानों के लिए क्या होती है, वक्फ होती है। फिर सरकार ने क्या तरका विरासत छोड़ी थी, फिर उसका इस्तेमाल कैसा हुआ, वो भी मैंने क्या कर दिया, आपको जो है ना बतला दिया, वो तफसीलात आपके सामने आ गई। लिहाजा मुख्तसर तौर पर ये कोशिश की गई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका को बयान किया जाए, तो अब तक तसलसल के साथ किया जा रहा था, अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का यहाँ पर मुख्तसर तौर पर इख्तिताम होता है, और इसको सुनना और इसको अमल करना ये हमारे लिए बाइस सआदत है। अब यहाँ से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात का जो है ना
का ज़िक्र का तस्किरा और उनकी मुख्तसर सीरत क्या की जाएगी, बयान जो है ना की जाएगी, ताकि जो है ना हमारी माओं और बहनों के लिए उनकी ज़िंदगियां नमूना हो। क्योंकि आज हमने हीरोइनों को और मॉडलों को और बेहया औरतों को अपना नमूना बना लिया है, और उनकी ज़िंदगी को हम नमूना बनाकर हम जो है ना जहन्नम की तरफ जा रहे हैं, गुमराही की तरफ और बेहयाई की तरफ जा रहे हैं। तो हमारे नज़दीक सहाबियात, सहाबा और उम्महातुल मोमिनीन की जो है ना ज़िंदगियां पेश नज़र रखने की ज़रूरत है। क्योंकि हम मुसलमान हैं, तो मुसलमान जिस जो है तो हमें मुसलमान शख्सियतों को आइडियल बनाना है, उनको नमूना बनाना है, ना कि दुश्मनान खुदा को और खुदा के नाफरमानों को। तो बहरहाल उम्महातुल मोमिनीन का जो है ना कि सीरत के हवाले से यहाँ से तसलसल के साथ कुछ बातें मुख्तसर तौर पर, वरना बहुत सी तफसीलात हैं, लेकिन मुख्तसर तौर पर उनकी ज़िंदगियाँ कैसी थी, उनकी तकवा कैसा था, तहारत कैसा था, उनका जो है ना मामला कैसा था, वो बयान किया जाएगा। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उम्महातुल मोमिनीन का जिक्र करते हुए सबसे पहले फरमाया, या निसा अन्नबी लस्तुन्नका अहदिम मिनन निसा, के जो है ना ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औरतों, तुम्हारा मर्तबा, तुम आम दुनिया की औरतों की तरह नहीं हो, तुम्हारा मर्तबा अलग है, तुम्हारा मामला अलग है, तुम्हारे आमाल का मुकाम अलग है, तुम्हारे आमाल का वजन अलग है, तुम्हारे आमाल का अजर व सवाब अलग है, क्योंकि तुम आम औरतें नहीं हो बल्कि निसाए नबी हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज हो। तो लिहाजा ये उम्महातुल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अजवाज यानी बीवियां हैं, उनको जो है ना मुतहरात कहा जाता है, पाकीज़ा ख़वातीन कहा जाता है। फिर दूसरा ये है कि वो तमाम मोमिनीन की माएँ हैं, वो तमाम मोमिनीन की माएँ हैं। ये तमाम मोमिनीन की माँ होने का शरफ और बुजुर्गी सिर्फ उस खातून को हासिल है जिसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ते ज़ौजियत नसीब हो गया हो, रिश्ते ज़ौजियत नसीब हो गया हो। उनके अलावा दुनिया की किसी औरत को जो है ना मोमिनीन की माँ कहने का हक हासिल नहीं है। और दूसरी बात मैं यहाँ आपके सामने एक अर्ज़ करता चलूँ कि अगर आप जो है ना किसी औरत को, किसी गैर औरत को जिसने आपको ना पैदा किया ना दूध पिलाया, एक गैर औरत को अगर आप एहतराम के तौर पर माँ कहते हैं, तो उससे माँ का रिश्ता आपसे वाबस्ता नहीं होता। शरीयत कहती है ठीक है तुमने एहतरामन माँ कह दिया, अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन अगर उससे निकाह की ज़रूरत पेश आए तो आप उससे निकाह भी कर सकते हैं। किसी को अगर आप मुंह बोली माँ कहते हैं, ना आपने, ना उसने आपको जन्म दिया, ना उसने आपको दूध पिलाया, जन्म दे दूध पिलाए तो वो आपकी माँ है, लेकिन किसी औरत ने ना आपको जन्म दिया ना दूध पिलाया, बल्कि किसी औरत को आपने एहतरामन किसी वजह से माँ कह दिया, तो माँ का हुरमत वाला रिश्ता कायम नहीं होता आपके कहने से। लेकिन मोमिनीन कुरान ने जब हम जो ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज मुतहरात को जो है मोमिनीन की माँ कह दिया, तो ये माँ कहना ये मुँह बोला रिश्ता नहीं है, बल्कि वो मोमिनीन की हकीकी माओं की तरह हो गई। और जो रिश्ता, जो मसाइल, जो ताल्लुक़ माँ की, हकीकी माँ की तरह होता है, वही ताल्लुक़ उम्महातुल मोमिनीन के साथ एक मोमिन का होगा। इसी वजह से उस ताल्लुक के तौर पर, एक मिसाल के तौर पर अल्लाह ने फरमाया कि ला तनकिहू अज़वाजहू मिन बादिही अबदा, कि जो है ना तुम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को सरकार के बाद तुम निकाह नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कि वो तुम्हारी माँ है और माँ से कोई निकाह नहीं कर सकता, माँ से कोई निकाह नहीं कर सकता। तो ये आम मुंह बोली माँ की तरह नहीं है, बल्कि इनका दर्जा हकीकी माँ की तरह है। वही ताल्लुक, वही मसाइल, वही अहकाम जो एक माँ के साथ होते हैं, वही इनके साथ भी, वही मसाइल मोमिनीन के साथ है। और कुरान करीम की तीसरी आयत में जो है ना नबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, अन नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन की जानों के, उनकी जानों से ज्यादा हकदार हैं, उनकी जानों से ज्यादा करीब हैं। दो माना भी है इसके आयत के, यानी सरकार मोमिनीन की जानों से ज्यादा करीब भी हैं, और उनकी उनकी जान पर जो हक है उससे ज्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक है। वो अज़वाजुहु उम्महातुहुम, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियां हैं वो जो है ना मोमिनीन की माएँ हैं। और एक किरात में, कुरान करीम की मुख्तलिफ किरातें हैं, एक किरात में ये भी अल्फाज हैं कि वहुआ अबूहुम, के सरकार उनके वालिद हैं, मोमिनीन के वालिद हैं। सरकार की बीवियां मोमिनीन की माएँ हैं और सरकार उनके वालिद हैं। वालिद का मतलब रूहानी वालिद हैं। तो लिहाजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना उम्मत के रूहानी वालिद हैं, और हम उनकी रूहानी औलाद हैं। तो उम्मती नबी की रूहानी औलाद होते हैं, उम्मती नबी की क्या होते हैं? रूहानी औलाद होते हैं। तो लिहाजा ये उम्महातुल मोमिनीन का जो दर्जा है, कायनात में किसी औरत को वो दर्जा हासिल नहीं है सिवाय उन मुकद्दस ख़वातीन के, जिनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा यानी बीवी बनने का
जो है ना कि सआदत नसीब हुई है, शरफ नसीब हुआ है। अब रहा उम्महातुल मोमिनीन की जो तैदाद है, वो 11 उम्महातुल मोमिनीन थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन ख्वातीन से निकाह फरमाया वो 11 थी। 11 उम्महातुल मोमिनीन जो है ना आपकी थी, तो लिहाजा 11 में से 2 उम्महातुल मोमिनीन का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही विसाल हो गया। एक जो है ना बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और दूसरी ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, दूसरी ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये दोनों जो है ना ख़वातीन, ये दोनों उम्महातुल मोमिनीन का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही वफ़ात हो गई, विसाल हो गया। बाकी 9 अज़वाज मुतहरात जिनका तस्किरा तफसील से आपके सामने आएगा, वो 9 अज़वाज मुतहरात सरकार की वफ़ात के वक्त मौजूद थी और उनका विसाल सरकार के विसाल के बाद हुआ। तो ये उम्महातुल मोमिनीन के हवाले से कुछ फजीलत के हवाले से बोलिए, या कुछ जो है ना बातें आप हजरात के सामने तमहीदी तौर पर रख दी गई। आगे इंशाअल्लाह अजवाज मुतहरात के ताल्लुक से एक जो है ना तफसीली तौर पर हर एक की ज़िंदगी के हवाले से चंद बातें आपके सामने आगे जो है ना बयान की जाएगी। ये था जो है ना सीरत में आपका मामला। मसाइल में जो है ना आप हजरात के सामने अजान और इकामत के मसाइल बयान किए जा रहे थे, कुछ हिस्सा बाकी रह गया। तो कुछ हिस्सा ये है बाकी रह गया कि अजान और इकामत के मसाइल में से एक मसला ये भी है कि अगर कोई आदमी अजान कोई दे इकामत, अगर वहाँ पर मस्जिद में लोग जमा हो जाए लेकिन कोई भी इकामत देने के काबिल नहीं है और कोई भी जो है ना नमाज़ पढ़ाने के काबिल नहीं है सिवाय एक आदमी के, तो वही एक आदमी क्या कर सकता है, इकामत कहकर खुद नमाज़ पढ़ाने के लिए आगे बढ़ सकता है। एक आदमी इकामत कहकर क्या है मालूम है, फौरन इकामत कहे, अजान तो देने वाले मिल जाएंगे, खैर नहीं भी मिले समझो वही अजान दे, वही इकामत दे, वही नमाज पढ़ाए, ये भी दुरुस्त है। नहीं कोई अजान कहने वाला मिल गया, समझिए तो मिल गया, ठीक है अजान कहने वाला मिल गया, तो लिहाजा अब इकामत एक आदमी कह रहा है कहकर वही नमाज के लिए आगे बढ़ सकता है, या कोई अजान दे, कोई इकामत दे, कोई नमाज पढ़ाए, ये तो बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है। तो ये ऐसा भी हो सकता है। और दूसरी बात जो है ना, इकामत कही जाए, इकामत कहने के बाद फौरन क्या है नमाज़ शुरू कर देना चाहिए। नहीं, इकामत शुरू करने के बाद बहुत ज़्यादा वक्त गुजर गया, या कोई दुनियावी बातों में लोग मशगूल हो गए, या जो है ना बहुत ज़्यादा वक्त गुजर गया, तो फिर उस सूरत में इकामत को दोबारा कहना चाहिए, इकामत को दोबारा कहा जाएगा। थोड़ा बहुत वक्त जैसे सफ़ों को सीधा करने का ऐलान होता है, मोबाइल को बंद करने का होता है, ऐसी थोड़ी बहुत गुफ्तगू के बाद अगर हो जाए तो नमाज़ कायम कर सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं। बहुत ज़्यादा देर हो जाए तो फिर इकामत दोबारा कही जाएगी। अगर कोई बग़ैर इकामत दोबारा कहे कि नमाज़ पढ़ ले, साबिका इकामत पर ही नमाज़ पढ़ ले, नमाज़ तो हो जाएगी लेकिन ऐसा अमल मकरूह है, पसंदीदा नहीं है। ठीक है, बात यहाँ तक। ये अजान और इकामत के हवाले से कुछ बातें तफसील से बयान की गई थी, कुछ बातें रह गई थी वो मैंने बयान किया। अब रहा दूसरा, आपके सामने तफसील से पीछे से बात बयान करते हुए आ रहे हैं कि तफसील से तसलसल के साथ कि पानी के मसाइल बयान किए गए, तहारत के मसाइल बयान किए गए, वुज़ू के मसाइल बयान किए गए, गुसल के मसाइल बयान किए गए, जो है ना तयम्मुम के मसाइल बयान किए गए, नमाज के अवकात के मसाइल क्या किए गए बयान किए गए, वुज़ू और गुसल के, फिर अजान नमाज के बाद अवकात वक्त शुरू होने के बाद अजान और इकामत कही जाती है उसके मसाइल बयान किए गए। अब अजान और इकामत के बाद आप क्या करते हैं, नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में आते हैं, तो लिहाजा मस्जिद के अहकाम बयान किए जाएंगे, मस्जिद के जो है ना अहकाम बयान किए जाएंगे। देखिए, मस्जिद जो है ना दो हिस्सों पर मुश्तमिल होती है, मस्जिद दो हिस्सों पर मुश्तमिल होती है, एक आयन मस्जिद है और एक दूसरा सहने मस्जिद है, मस्जिद का सहन है। हाँ, आयन मस्जिद कहते हैं वो इलाका, वो इमारत जो नमाज़ पढ़ने के लिए बनाई गई हो, खा वो जो है ना एक कमरे की शक्ल में, एक इमारत की शक्ल में हो या वरांडे की शक्ल में हो, तो बहरहाल जो इमारत नमाज़ पढ़ने के लिए बनाई गई है उसको क्या कहते हैं, आयन मस्जिद कहते हैं। और उसके अलावा जो बाकी हिस्सा जो खुला रह गया है उसको क्या कहते हैं, मस्जिद का जो है ना सहन कहते हैं। फिर उसके अलावा फिर तहारत खाने, वुज़ू खाने हैं, तो है ना वुज़ू खाने तहारत खाने हैं। तो लिहाजा आयन मस्जिद के अहकाम अलग हैं, आयन जो मस्जिद है, ये मस्जिद जो इमारत नमाज़ पढ़ने के लिए जो बनाई गई है उसको हम मस्जिद कहते हैं, और वो मस्जिद के अहकाम अलग हैं। और फिर मस्जिद से जो सामने खुली जो ज़मीन है जिसको हम सहन कहते हैं, वो सहन के अहकाम अलग हैं, वो बिल्कुल आयन मस्जिद की तरह उसके अहकाम नहीं है, लेकिन मस्जिद से पूरा लाताल्लुक़ भी नहीं है ना पूरे मस्जिद की तरह अहकाम है, वो मस्जिद से किसी हैसियत से ताल्लुक़ भी रखता है, उसके कुछ अहकाम मस्जिद से ताल्लुक़ भी रखते हैं, कुछ अहकाम मस्जिद से ताल्लुक़ जो है ना नहीं भी रखते। अब रहा तहारत खाने, वज़ू खाने जो होते हैं या जो होता या उन पर जो है ना
वो जो है ना बिल्कुल मस्जिद से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, या वो मस्जिद के हुक्म में क्या होते हैं, नहीं होते। ये बात जहन में रखिए। इसके मसाइल में हर एक के बयान करूँगा, लेकिन मैं एक तमहीदी तौर पर आपको तीन दर्जों में बता रहा हूँ। एक है आयन वो इमारत जो मस्जिद के तौर पर हमने नमाज पढ़ने के लिए बनाई गई है, उसके अहकाम हैं, उसके आदाब हैं। फिर उसके बाद जो सहन मस्जिद है, मस्जिद का जो सहन खुला हिस्सा है, कंपाउंड जो खुला हिस्सा है, वो मस्जिद का सहन कहलाता है। वो ना तो पूरे तौर पर मस्जिद का हुक्म रखता है, ना पूरे तौर पर मस्जिद से अलाहदा है, बल्कि उसके कुछ अहकाम मस्जिद से मुताल्लिक हैं, कुछ बाज़ अहकाम में वो मस्जिद से ताल्लुक रखता है, बाज़ अहकाम में मस्जिद से ताल्लुक नहीं रखता। अब रहा तहारत खाने, बैतुल खला वगैरह, या जो इमाम साहब का घर वगैरह जो ऐसे बनाए जाते हैं मकाना जो अलग होते हैं, या मलगियाँ उलगियाँ जो बनाए जाते हैं, फिर वो मस्जिद में उसका दाखिला नहीं है, उसको मस्जिद क्या है, नहीं कहते, मस्जिद को नहीं कहते। ये चंद बातें मैं आपके सामने बतला रहा हूँ। एक बात अहम, एक मसला ये है। और जो है दूसरा मसला ये, मैं मस्जिद के जो है ये तो दूसरा मसला ये है कि अगर आप जो है ना मस्जिद तामीर कर रहे हैं, कोई मस्जिद तामीर कर रहे हैं, तो मस्जिद तामीर करने के बाद आजकल हमारे पास एक रिवाज बन गया कि जो है ना मस्जिद जिनके नाम से तामीर करें उनका नाम लिखना, उनका नाम जो है ना मस्जिद का नाम वही रखना। मिसाल के तौर पर किसी जो है ना खातून कोई मस्जिद बना रहे हैं, उनका नाम आयशा है तो मस्जिद आयशा उनके नाम से रखना, ये एक हमारे पास एक रिवाज बन गया है। तो लिहाजा अगर किसी आदमी ने, आदमी या औरत हो या आदमी हो, अगर उसने मस्जिद बनाई और उसने ये ख्वाहिश जाहिर की कि जो है ना उसका उस मस्जिद का नाम उसके नाम पर रखा जाए, तो फिर ये एक सूरत में जायज़ है, एक सूरत में जायज़ नहीं है। क्या जायज़ है? अगर वो मकसद उसका ये है कि लोग जो है ना नाम को देखकर कुछ दुआएं मगफिरत कर दे, या कुछ जो है ना इसाले सवाब कर दे, या दुआ अल्लाह इनको जो है ना ये कर दे, इसके अंदर रियाकारी शोहरत और दिखावा ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि नेक मकसद हो या ख्वाहिश नेक हो, तो फिर उस सूरत में नाम रखा जो है ना जा सकता है। लेकिन अगर नहीं, रियाकारी दिखावा शोहरत, वहाँ मस्जिद बनाई, यहाँ मस्जिद बनाया, वहाँ मस्जिद बनाया, वो मस्जिद मेरी है, ये मस्जिद मेरी है, वो मस्जिद मेरी है, जो आज आम तौर पर हो रहा है, बल्कि नेक लोग भी हैं लेकिन ऐसा भी आम तौर पर हो रहा है, तो अगर रियाकारी दिखावे शोहरत के लिए आप अपना नाम रखना चाह रहे हैं, कोई दुनियावी मकसद या कोई गलत मकसद के लिए अगर आप मस्जिद का नाम रखना चाह रहे हैं, तो ये दुरुस्त नहीं है। हो सकता है कि आपका अमल रायगां चला जाए, वो सवाब से आप महरूम हो जाए मस्जिद बनाने के। एक ये है। अब रहा, एक तो मस्जिद आपने मुकम्मल बना दी, मस्जिद मुकम्मल बना दी, और यहाँ मैं हमारी एक गलती की तरफ भी मैं आपकी एक रहनुमाई करना चाहता हूँ। लोग जो है ना मस्जिद बनाने के लिए तो पैसे बहुत देने वाले मिलेंगे, लेकिन मस्जिद की ज़मीन खरीदने के लिए आपको देने वाले नहीं मिलेंगे। मस्जिद की ज़मीन खरीदने के लिए पैसे देने वाले आपको जो है ना नहीं मिलेंगे, बहुत कम मिलेंगे बनिस्बत बनाने वालों के। बनाने वालों की तादाद आपको बहुत मिल जाएगी। बनाने वालों में भी दो तरह के लोग हैं। बास तो कहे थोड़ा बनाने वाले हैं, थोड़ा थोड़ा मदद करने वाले, पूरा नहीं थोड़ा ताउन करने वाले, बात पूरी मस्जिद बनाने वाले, पूरी मस्जिद बनाने वाले आपको आसानी से जो है ना मिल जाएंगे। थोड़े थोड़े रकम ताउन के तौर पर देने वाले फिर भी आपको क्या करेंगे, कम मिलेंगे। एक बात ये हो गई। फिर दूसरा, मस्जिद तो बनाने वाले हैं, मस्जिद बनाने वाले तो जो है ना मस्जिद बनाने वाले, तो मस्जिद बनाने का जहाँ तक ताल्लुक है, बनाने के लिए आपको रकम मिल जाएगी फिर भी सहूलत से। वैसे वो भी मुश्किल है आज, लेकिन फिर भी निस्बतन बता रहा हूँ कंपैरिजन के तौर पर। लेकिन ज़मीन अगर ख़रीदनी है मस्जिद की, तो आपको उतने लोग नहीं मिलेंगे जितना पूरी मस्जिद बनाने वाले क्या करेंगे, मिलेंगे। लेकिन मैं बताता हूँ आपको, मशवरा मेरा ये है कि ज़मीन की ख़रीदी में आप क्या कीजिए, ज़्यादा ताबुन कीजिए। मेरा मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि तामीर में मत दीजिए, नहीं, तामीर में मत दीजिए, नहीं, बिल्कुल दीजिए उसमें भी, लेकिन अगर कहीं ज़मीन का अगर मसला आ जाए, तो मस्जिद के लिए ज़मीन खरीदी जा रही है, तो आप उसमें ज़्यादा दिलचस्पी लीजिए। क्यों? इमारत 50-60-70 साल के बाद ख़त्म हो सकती है, लेकिन ज़मीन क़ियामत तक ज़मीन रहेगी मस्जिद के लिए। क्योंकि शरीयत का मसला ये है कि जो है ना जिस जगह को मस्जिद के लिए ख़रीदा जाए, वो सातों ज़मीन नीचे तक, सातों आसमान ऊपर तक वो मस्जिद ही रहेगी। तो ये मिजाज हमारे पास ज़रा क्या हो गया है, थोड़ा बना, या एक मशवरे के तौर पर मैंने आपके सामने ये बात दी। इसका मतलब हरगिज़ नहीं है कि मस्जिद बनाने में आप चंदा मत दीजिए। किसी भी हैसियत से मस्जिद से वाबस्तगी, खा वो इंतज़ाम के हवाले से हो, या तामीर के हवाले से हो, या ज़मीन की ख़रीदी के हवाले से हो, ये बड़ी सआदतमंदी की जो है ना ये बात है। तो लिहाजा ये, और दूसरा जो तीसरी चीज़ जो है ना आपके सामने जो ज़रूरी बताना चाह रहा हूँ, कि जो है ना मस्जिद में बसा अवकात क्या होता है, चीज़ें पुरानी हो जाती हैं। जैसे फ़ियाना है मिसाल के तौर पर, ये फ़ियान पुराने हो गए, कोई इलाके क्या कर रहे हैं मालूम है, दूसरा फ़ियान लगा दिए, नया फ़ियान लगा दिए। ऐसे पुराने सामान बहुत ज़्यादा मस्जिद में क्या हो जाते हैं, जमा, पुराने चीज़ें जमा जो है ना हो जाती हैं, पुरानी चीज़ें जमा हो जाती हैं। तो वैसी सूरत में क्या उनको बेचना जायज़ है या नहीं है, ये भी एक सवाल आम तौर पर क्या होता है, पेश आता है। तो लिहाजा तो ये उसका मसला ये है कि देखिए, जो पुरानी चीज़ें जो मस्जिद की निकल गई हैं, जो हैं, अगर वो आगे यूज़ हो सकती हैं मस्जिद में, आगे इस्तेमाल हो सकती हैं, तो
तो फिर आपको उसे बेचने की आगे इस्तेमाल हो सकती है, या वो रखने से ख़राब नहीं होती, आगे इस्तेमाल हो सकती है या रखने से ख़राब नहीं होती, तो फिर क्या कर सकते हैं आप, उन चीज़ों को बेचना आपके लिए दुरुस्त नहीं है। नहीं आगे जो है ना वो इस्तेमाल नहीं, इस्तेमाल में आने वाली भी नहीं है और वो रखे रखे ख़राब भी हो सकती है, तो फिर इंतज़ामी कमेटी को ये इख्तियार है कि वो उन चीज़ों को क्या कर सकती है, बेच जो है ना सकती है, फ्री में नहीं दे सकती। सदर साहब ले जाके अपने घर में मस्जिद का फ़ैन लगा लिए, मोहतमा साहब एक फ़ैन ले जाके लगा लिए, इन्हों ले जाके एक काम लगा लिए, ये दुरुस्त नहीं है। हाँ पैसे देकर अगर ख़रीद रहे हैं तो ख़रीदा जा सकता है, वो मस्जिद का सामान लिया जा सकता है, लेकिन कमेटी ने जो सामान पुराना मस्जिद का बेचा है उससे जो आमदनी हासिल होगी वो मस्जिद में ही लगाई जाएगी, वो दीगर मामलात में उसको लगाया नहीं जाएगा, दीगर मामलात में उसे लगाया जो है ना नहीं जाएगा। ये एक मस्जिद के हवाले से एक बात होगी, तो लिहाजा ये मस्जिद का मामला हो गया। अब मैं जो आदाब मस्जिद के जो बयान करने जा रहा हूँ, मैंने तीन हिस्से बताए हैं मस्जिद से मुताल्लिका, एक तो आयन मस्जिद, एक सहने मस्जिद और एक मस्जिद से ताल्लुका वाबस्ता चीज़ें, खा वो ज़रूरियात के हवाले से हो या कमर्शियल हवाले से जो है ना हो, ये तीन बातें बताओ। तो आयन जो मस्जिद है उसके आदाब में क्या कर रहा हूँ बयान जो है ना कर रहा हूँ कि जो आयन मस्जिद जो हिस्सा है मस्जिद का, जो स्ट्रक्चर है, जो नमाज पढ़ने के लिए क्या किया गया है बनाया गया है, उसके लिए सबसे पहला अदब तो ये है कि जब उस हिस्से में, जब मस्जिद के उस हिस्से में आप दाखिल हों, तो दाखिल होने से पहले, दाखिल होते वक्त क्या करें, दुरूद शरीफ पढ़ें और जो है ना अल्लाहुम्मफ्तहली अबवाबा रहमतिक, ऐ अल्लाह मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल दे, ये कहते हुए आप सीधा पैर रखकर मस्जिद में दाखिल हों। पहले दुरूद शरीफ पढ़ें, बाहर मस्जिद में दाखिल होने से पहले दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर ये दुआ पढ़ें अल्लाहुम्मफ्तहली अबवाबा रहमतिक, फिर उसके बाद सीधा पैर रखकर मस्जिद में दाखिल हो। एक बहुत बड़े जलील कदर जो है ना मुहद्दिस हैं, एक मर्तबा जो है ना उन्होंने क्या किया, बायां पैर रखकर मस्जिद में दाखिल हुए, बाएं लेफ्ट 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 लेग जिसको, बायां पैर रखकर मस्जिद में दाखिल, गलती से बायां पैर रखकर मस्जिद में दाखिल हुए तो गैर से आवाज़ आई, या सौर, अय सौर, अय बैल, ये कैसे बैलों की तरह दाखिल हो रहा है, तो दाखिल हुए तो आवाज़ आई तो फ़ौरन वो बच गए और वह फ़ौरन उन्होंने जो है ना वो इस अमल से जो है ना पीछे हट गए और फिर सीधा पैर रखकर जमीन जो है ना मस्जिद में दाखिल हुए। तो उसके बाद जो है ना हमेशा उस माकिये को याद रखने के लिए इबरत के तौर पर आपने अपने नाम के साथ सौरी लगा लिया, यानी सुफियाने सौरी, सुफियाने सौरी। तो ये अल्लाह वाले मामले, अल्लाह वालों के मामलात हैं, जहाँ थोड़ी सी भी लफ्जिश होती है तो अल्लाह की तरफ से फ़ौरन तवज्जो मुतवज्जे कर दिया जाता है, लेकिन हमारे जैसे मामलात क्या है, हमारी लफ्जिशें होती चली जाती है लेकिन तवज्जो हमें नहीं दिलाई जाती। ये तवज्जो दिलाना ये हमारे लिए बेहतर है कि दूसरी मर्तबा क्या होता है एहतियात कर सकता है आदमी, लेकिन यहाँ तवज्जो नहीं दिलाई जाती तो हमें खुद मोहतात रहने की ज़रूरत है। तो मस्जिद से दाखिल, मस्जिद में दाखिल होते वक्त दुरूद शरीफ पढ़ें। अब दुरूद शरीफ में आप बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह ये भी पढ़ सकते हैं, जो भी दुरूद शरीफ आप पढ़ना है पढ़ सकते हैं, फिर उसके बाद अल्लाहुम्मफ्तहली अबवाब रहमतिक जो है ना कहते हुए सीधा पैर रखकर मस्जिद में दाखिल होंगे। मस्जिद से बाहर निकलते वक्त जो है ना पहले ये दुआ पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह जो है ना अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिका व रहमतिका, ऐ अल्लाह मैं तुझसे तेरा फ़ज़ल और तेरी जो है ना रहमत मांगता हूँ, ये कहकर बायां पैर रखकर क्या करेंगे मस्जिद के बाहर निकलेंगे। ये मस्जिद में दाखिल होने और निकलने के जो है ना आदाब है। दूसरा जो अदब है, बहुत से लोग मस्जिद में दाखिल होने के बाद सलाम करते हैं, जो है ना सलाम करते हैं मस्जिद में दाखिल होने के बाद सलाम करते हैं, तो सलाम करते वक्त जो है ना उस वक्त ऐसा होता है कि बाज़ लोग नमाज में मसरूफ़ होते हैं, बाज़ लोग जो है ना बैठे हुए होते हैं खाली, जो है ना वो नमाज में मसरूफ़ नहीं होते, तो आप जो है ना अगर लोग पूरे के पूरे नमाज में मसरूफ़ हैं तो आप सलाम ना करें, नहीं अगर बाज़ लोग पूरे के पूरे बैठे हुए हैं कोई भी नमाज नहीं पढ़ रहा तो आप सलाम कर सकते हैं, लेकिन अगर बाज़ लोग नमाज पढ़ रहे हैं बाज़ लोग बैठे हुए हैं तो आप इतनी आवाज़ में बैठे हुए लोगों को सलाम करें कि नमाज पढ़ने वालों की नमाज में खलल होने ना पाए, नमाज पढ़ने वालों की नमाज में कोई खलल होने जो है ना पाए। इस बात का ख़ास तौर पर क्या करें आप लिहाज रखें मस्जिद में दाखिल होने के बाद जो सलाम करने का मामला है, समझे सलाम करने का मामला है। बाज़ लोग नमाज में होते हैं, बाज़ लोग कुरान की जो है ना तिलावत वगैरह वगैरह में होते हैं, तो बहरहाल ये बात का ख्याल रखें। दूसरी बात, मस्जिद में दीनी बातें की जा सकती हैं, खा वो तकरीर के हवाले से हो, खुतबे के हवाले से हो, या मसाइल के हवाले से हो, या कोई भी कुरान हदीस की बात हो, या नात शरीफ हो, नज़्म की शक्ल में हो, या नसर की शक्ल में हो, नात शरीफ हो, पढ़ सकते हैं, दीन की बातें करें, लेकिन दुनिया की बातें मस्जिद में, दुनिया की बातें करना ये बिल्कुल जायज़ नहीं है, बिला ज़रूरत, बिला ज़रूरत मस्जिद में दुनिया की जायज़ बातें बता रहा हूँ मैं, दुनिया की जायज़ बातें
बिला ज़रूरत मस्जिद में करना ये जायज़ नहीं है, क्योंकि जो है ना हदीस शरीफ में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि एक ज़माना ऐसा आएगा लोग दुनिया की बातें करेंगे, दुनिया की महफिलें मस्जिद में क्या करेंगे, मुनाकिद करेंगे, लिहाजा तुम ऐसी महफिलों में मत बैठो, उससे दूर रहो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ऐसे लोगों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है। दूसरी हदीस में यहाँ तक भी बताया गया कि मस्जिद में दुनिया की बातें करना अगरचे के जायज़ बातें हों, दुनिया की बातें करना जो है ना नेकियों को ऐसे ख़त्म कर देता है जैसे क्या है मालूम, जानवर घास खाकर घास को ख़त्म कर देता है, घास को ख़त्म कर देता है, वैसे नेकियां क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। वो तो छोड़ो, दुनिया की जायज़ बातें तो छोड़ो, मस्जिद में आप तो ऐसी महफिलें भी आपको मिलेंगी, इमाम साहब की गीबत हो रही है, मौज़ून साहब की गीबत हो रही है, और कमेटी की गीबत हो रही है, फ़लां की गीबत हो रही है। हमारे पास ये जितने भी गीबत करने वाले, ये पीछे बोलने वाले वैसे लोग होते हैं जो ख़ुद कुछ भी नहीं कर सकते और ना करने वाले को देख सकते, समझे। तो लिहाजा आप कमेटी से आपको इख्तिलाफ़ है जाके बात करो, पूछो, सामने जाके बात करना, इमाम से अगर आपको कोई इख्तिलाफ़ है सीधा जाकर आप बोलो, हो सकता है वो आपकी गलतफहमी भी हो सकती है या वाकई उसकी गलती भी हो सकती है, गलतफहमी हो तो गलतफहमी दूर हो जाएगी, गलती हो तो वो इसलाह कर लेगा, ये पीछे चार लोगों के सामने बोलने से क्या फ़र्क पड़ रहा। अगर कोई आपको सता रहा है, कोई जुल्म कर रहा है, कोई गुंडा रौड़ी शटर आपको सता रहा है, तो आप जाके बल्दिया में दरख्वास्त देते हैं, पुलिस स्टेशन में दरख्वास्त देते हैं, जाके बल्दिया में दरख्वास्त दे रहे हैं, तो क्या बोलता बल्दिया वाला, अरे बल्दिया से मुतालिक चीज़ है तो बोल भाई, पुलिस स्टेशन का मामला है ये, बोलता तो हमारा मामला क्या है, कर रहा इमाम की गलती होगी, कमेटी की गलती होगी, वाकई होंगी नहीं होंगी एक अलग बात है, लेकिन चार लोगों के सामने बोलने से क्या फ़ायदा हो रहा, और इमाम साहब ऐसा करे, मोहन साहब ऐसा करे, इन्हों ऐसा करे, इन्हों ऐसा करे, कमेटी वाला उत्ते खा गया, उन ऐसा खा गया। याद रखिए, बोलना ज़ुबान से आसान है, लेकिन इसको कल क़ियामत के दिन इसको भुगतना बहुत बड़ी मुश्किल की बात है। जो चीज़ के बारे में आपको वला तख़्फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म इन्ना समअ वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला, कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है जिस चीज़ से आप वाकिफ़ नहीं हो उसके बारे में कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, वरना कल क़ियामत के दिन बोलने वाले की ज़ुबान को भी जवाब देना पड़ेगा, सुनने वाले की जो है ना समात को भी क्या करने वाला है, जवाब देना पड़ेगा। तो लिहाजा मस्जिद में दुनिया की जायज़ बातें खुद आमाल को ख़त्म कर देती हैं, यहाँ तो गीबतें हो रही हैं, तो जो है ना चुगलियाँ हो रही हैं, फिर सियासी बातें हो रही हैं, सियासी जो है ना तबसेरे हैं, तो अब उसका हाल क्या है वो अल्लाह बेहतर जानता है, वो आप जान सकते हैं। और दूसरा जो है ना, दूसरी बात यह है, मस्जिद में हंसना खबर में तारीकी का सबब बनता है, जो आदमी मस्जिद में हंसता है वो तारीकी का सबब बनता है, क्योंकि हदीस शरीफ में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहब्बुल बिलादी इलाल्लाही मसाजिदुहा, कि जो है ना अल्लाह ताला की रूए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा बुजुर्ग और पसंदीदा कोई मुकामात है, इस काबिल एहतराम जो मुकामात है वो अल्लाह ताला के घर हैं, वो मस्जिदें हैं। तो दुनिया की सबसे रूए ज़मीन पर सबसे मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम और एहतराम वाली जगह मस्जिद है, तो ये इबादत के लिए है, बातचीत करने के लिए, तबसरा करने के लिए, यानी है इबादत के लिए या दीनी मामलात के लिए क्या है मालूम, ये मस्जिदें रखी गई हैं। तो लिहाजा मस्जिद में बातें करना ये गुनाहों को ख़त्म कर, ये नेकियों को ख़त्म कर देता है, और मस्जिद में हंसना ये कब्र में तारीकी का सबब बनता है। ये मस्जिद के हवाले से कुछ बातें आप हजरात के सामने बयान की गई, दीगर बातें आपके सामने आगे बयान जो है ना की जाएंगी। आदाब में मैंने आपके सामने रास्ता चलने के आदाब जो है ना बयान किए जा रहे थे, तसलसल के साथ रास्ता चलने के क्या आदाब हैं, क्या तरीक़ा है, रास्ते में बैठे हैं तो क्या चीज़ों को अपनाना है, किन चीज़ों का रास्ते में बैठे हुए हैं आप कट्टों पर नुक्कड़ों पर, तो क्या इन बातों का आपको लिहाज रखना चाहिए, पहले बैठना सही है या नहीं है वो भी बतला दिया गया, बैठे हैं तो फिर क्या करना है वो भी बतला दिया, क्या तरीक़ा होना चाहिए। अब आखिरी उस सिलसिले की आखिरी कड़ी ये बतलाई जाती है कि जब आप रास्ता चल रहे हों तो बुरे लोगों से दूर रहिए, रास्ते में बुरे लोगों के साथ क्या कीजिए जो है ना मत चलिए, बुरे लोगों से मत चलिए। नुकसान क्या होता है, मिसाल के तौर पर चंद गुंडों की जमात चल रही है, आप गुंडों की जमात के साथ चल रहे हैं, वो कुछ भी कर दिया, गड़बड़ कर दिया, कुछ भी कर दिया, तो पुलिस आपको भी क्या करती, लेके चले जाती। तो रास्ता चलते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि जो है ना बुरे लोगों के साथ आप रास्ते में ना चले, बुरे लोगों के साथ क्या है रास्ते में ना। साहब हमारा मालूम रहता क्या बोल के पूछिए आप, नहीं मालूम नहीं रहा तो ठीक है कोई बात नहीं, मालूम रखे तो भी कम अज़ कम जो है ना मत चलिए। तो रास्ता चलते वक्त जो है ना बुरे लोगों के साथ क्या कीजिए, रास्ते में मत चलिए, बुरे लोगों के साथ रास्ते में मत चलिए। अगर बुरे लोग रास्ते में जा रहे हैं तो आप उनसे किनारा कश और दूर रहकर क्या कीजिए, रास्ता चलिए, ताकि उनकी गलती में क्या है आप भी रफ्फस में क्या है ना आ जाए, एक बात। दूसरी बात, ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर यह हुक्म है कि जब घर से बाहर निकले तो बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकले, पहली बात, क्योंकि जब औरत बिला ज़रूरत जो है ना घर से बाहर निकलती है तो फरिश्तों की एक जमात उस पर लानत करती है। आजकल तो हमारा मामला ऐसा हो गया, शौहर तो डम्मी हो गया पूरा,
पूरा लाके तनख्वाह दे दे रहा, बीवियों को स्कूटी दिला दिया। अब उन मोहतरमा बच्चों को स्कूल भी उन्होंने छोड़ के आ रहे हैं, टिफिन भी उन्होंने दे रहे हैं, अब जो है ना पूरे बाहर के काम मतलब तरकारी भी उन्होंने ला रहे हैं, सौदा भी उन्होंने ला रहे हैं। ठीक है कोई मजबूरी है एक अलग बात है, लेकिन मजबूरी नहीं, शौहर क्या है मालूम है, ये आदत बना ली, बल्कि फैशन भी बन गया, ये फैशन भी जो है ना बन गया, ये तरीक़ेकार बिला ज़रूरत है तो ये ठीक नहीं है। हम खुद अपनी औरतों को आज़ादी देते हैं, फिर बाद में कुछ हो गया तो रोआ रोट करते हैं। औरत एक गहना है और गहने का मुकाम बाजार नहीं है, वो क्या है मालूम, घर में अच्छी उमूर खानादारी उसका मुकाम, मजबूरी है, किसी का शौहर नहीं है, बेटे नहीं है, औरत अकेली है, एक मजबूरी है एक अलग बात है, लेकिन जो है ना पूरा इख्तियार औरत के हाथ में दे देना, उसको होम मिनिस्ट्री दे देना, फिर ये आपके लिए भी जो है ना मसलहत के खिलाफ मैं बोलता हूँ। अब ज़्यादा नहीं बोला क्योंकि खवातीन मेरे खिलाफ हो जाएंगे। तो बहरहाल अजीज़ा ने मोहतरम, तो खुलासा गुफ्तगू ये है, बताना ये मकसूद है कि जिस हद तक एतदाल हर चीज़ में ज़रूरी है, हर चीज़ में एक एतदाल, एक जो है ना मियाना रवि ज़रूरी है, तो औरतें बिला ज़रूरत जो है ना बाज़ार को ना जाएं, बल्कि बाज़ार को अगर जाने की ज़रूरत भी पेश आए तो वो मर्दों से टकराते हुए मेल मिलाप करते हुए ना करें, मर्दों से टकराते हुए मेल मिलाप। आप देखिए कभी बाज़ार में रमज़ान के मौके पर गहमा गहमी होती है, ख़ासतौर पर हैदराबाद में वगैरह, देखो आप मर्दों और औरतों की तमीज़ ही ख़त्म हो जाती है, ना दुकानों में रहती ना रास्तों में रहती। मैंने देखा नहीं बल्कि मैंने सुना, और वो वीडियोज़ जो फेसबुक वगैरह पर आते हैं उसको देखने में आया, वरना ऐसे मकामात पर जाने से आमतौर पर एहतियात की जाती है। तो बहरहाल अज़ीज़ान मोहतरम, तो बाज़ार में जब औरत जाए तो बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकले। फिर दूसरा, जब रास्ते में चले तो मर्दों से मेल जोल करते हुए, टकराते हुए, रगड़ खाते हुए ना चले, बल्कि रास्ते में किनारे से क्या करें वो चले, बल्कि औरतें जिस रास्ते इस तरफ से चल रही हैं वो औरतों के साथ क्या करें रास्ते में चले। और तीसरी चीज़ क्या करें मालूम है, बुरखा ओढ़ कर जाए, और बुरखा भी ऐसा हो जो मर्दों से उसे बचा, मर्दों की नज़र से उसे बचाने का काम करे, ना कि मर्दों की नज़र उसकी तरफ मुतवज्जे करने का काम करे। अब बुरखे का मकसद क्या है कि बुरखा इसलिए रखा गया है कि वो औरत को छुपाए, उसके जिस्म को छुपाए, और मर्दों की नज़र उसकी तरफ ना पड़े। लेकिन हमारी खवातीन बुरखे इस कदर फैशन के, या इस कदर टाइट, या इस कदर फैशनेबल, या इस कदर चमक धमक वाले पहनती हैं कि नहीं देखने वाला भी क्या करता है, देख लेता है। मिसाल के तौर पर मैं समझाने के लिए एक बात बताऊं, अगर कोई बदसूरत औरत है, उतनी खूबसूरत नहीं है और सूरत शक्ल की उतनी अच्छी नहीं है, वो मैं मिसाल के तौर पर बता रहा हूं, अगर वो बगैर बुरखे के निकलती तो उसको कोई नहीं देख सकता था, लेकिन वो इस अंदाज का बुरखा पहन कर निकलती है कि नहीं देखने वाला भी क्या करता है, उसको देखता है। मेरे बोलने का मकसद ये नहीं कि आप बगैर खूबसूरत नहीं है तो बगैर बुरखे के निकलो, ये बोलना मकसद नहीं है, बल्कि हमने जिस चीज़ को पर्दा बनाना था उसको इस कदर फैशनेबल बना दिया कि वो पर्दे का मफहूम ही हमने क्या कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया। तो लिहाजा बुरखे पर्दे का लोगों की नज़रों से बचाने के बजाय लोगों की नज़रों को रागिब करने का हमारे बुरखे क्या कर रहे हैं, जरिया जो है ना बन रहे। इस बात से ख़वातीन को एहतियात करने की जो है ना ज़रूरत है। और दूसरी बात, औरत जब बाहर निकले तो वो जो है ना ऐसे जेवर ना पहने जिससे आवाज़ आती हो, चैन वगैरह जो झनकार जिसमें आती है, तो झनकार वाले जेवर पहनकर भी क्या करें वो बाहर ना निकले, क्योंकि उससे जो है ना उसकी झनकार से लोगों की तवज्जो क्या होती है उसकी तरफ होती है, तो झनकार वाले जेवर की तरफ पहन कर ना निकले। और दूसरी, औरत जो है ना ऐसी खुशबू लगाकर बाहर ना निकले जो महकने वाली हो, जो फैलने वाली हो, जिससे लोगों की नज़रें क्या होती है तवज्जो उसकी तरफ होती हो, बल्कि हदीस में सरकार का इरशाद है मर्द की खुशबू महकने वाली होगी, औरत की खुशबू महकने वाली नहीं होगी। हाँ, अगर वो महकने वाली खुशबू लगाना चाहती है तो शौहर के पास अपने घर में, अपने कमरे में और अपने जो है ना उसमें लगाए, लेकिन बाहर निकलते वक्त वो महकने वाली खुशबू लगाकर ना निकले जिससे क्या हो लोग क्या है लोगों की तवज्जो उसकी तरफ हो। और एक अहम बात मैं आपके सामने मुख्तसर से अंदाज में ज़्यादा नेकियाँ कमाने का एक तरीका बतला रहा हूँ मैं आपको। बाजार में निकले हैं खरीदारी के लिए, तरकारी के लिए जाओ, गोश्त के लिए जाओ, सौदे के लिए जाओ, बाजार में तिर्मिज़ी की रिवायत है, जब बाजार में बंदा निकलता है, जब बाजार में दाखिल होता है, दाखिल होते वक्त अगर वो चौथा कलमा पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युल ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, चौथा कलमा अगर पढ़ लेता है तो जब ये पढ़कर बाजार में दाखिल होते वक्त जब ये कलीमा पढ़ता है तो 10 लाख नेकियाँ लिखी जाती हैं उसके नामे आमाल में, 10 लाख गुनाह मिटा दिए जाते हैं और 10 लाख दर्जे उसके बुलंद किए जाते हैं। ये तिर्मिज़ी की रिवायत है। मामला तो आसान है, मुसाब बोलेंगे मुसाब चौथा कलमा किसको याद है बोलेंगे आप, याद नहीं है तो याद कर लीजिए, समझे 5 कलमे तो कम से कम एक मुसलमान को क्या करना याद रहना और उसको पढ़ते रहना, उससे ईमान में जिला पैदा होती है। तो बहरहाल अज़ीज़ान मोहतरम, ये चंद आदाब में से, रास्ता चलने के आदाब में से ये बात बताई गई।
تو یہ چند مسائل اور آداب تھے جو آپ کے سامنے ذکر گئے ہیں. انشاءاللہ دیگر باتیں آگے بیان کی جائیں گی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ بھی کہا ہے اس پر عمل کی توفیق رفیق عطا فرما, عزت و عافیت کی زندگی دے, اور ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر میں دیدار نصیب فرما, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ہمارا حشر فرما, آپ کی شفاعت عظمیٰ سے ہم کو بہرور فرما, آپ کے دست مبارک سے جامع کوثر پینا نصیب فرما, جنت میں آپ کی غلامی معیت و رفاقت نصیب فرما. صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین, والحمد للہ رب العالمین.